सो हाय हेलो नमस्ते एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज ब्लॉगटा हूँ आम इंडिपेंडेंस डे राइडर ब्लॉग। जदि आपने मो प्रीवियस ब्लॉग देखी थे, जदि आप पुराना सब्सक्राइबर थे तो निश्चय जानते हैं आम प्रति वर्ष इंडिपेंडेंस डे एंड रिपब्लिक डे रे ग्रुप राइड करूँ। तो ये वर्ष भी ग्रुप राइड होती बट सबू डाटा मोर डिलीट कहीं करप्टेड होता मेमोरी कार्ड। सो किसी भी डाटा रेकर्ड नहीं। थैंक्स टू आम अभिषेक भाई जहाँकि ग्रुप रे रेकर्ड करते सब जहाँ भी वीडियो सब मुझे नहीं आसी जहाँ भी आपने ब्लॉग रे देखा। सो आशा करुँची कि आपको ठीक ठाक लगे कारण बहुत किसी इनफॉरमेशन मुझे से ब्लॉग रे से वीडियो तो डिलीट होगा। सो नेक्स्ट टाइम निश्चय ध्यान देवी जे एमती किसी भूल न हो। सो आपण टिके एडजस्ट कर दिंतु ए ब्लॉग रे नेक्स्ट टाइम टू जमारू से भूल हम ना। ठीक अच्छे। सो एबे तो जस्ट रेनी सीजन आसला, एबे विंटर सीजन भी आसो, बहुत ब्लॉग आसो। आपण मैंने जब देखा चाहते निश्चय सब्सक्राइब कर दिंतु। आगु बहुत बड़ बड़ प्लान अच्छी राइड करने भल भल प्लेस सब। जब आपने किसी सजेस्ट करने चाहते तो कमेंट बॉक्स में निश्चय जनातु जे बहुत गुड़े प्लेस एमती भी अच्छी हिडन प्लेस जोड़ा कि आम चाहूँ देखापी देखी होनी। आपड़ चाहते मो ब्लॉग थ्रू देखापी निश्चय कमेंट बॉक्स में जनातु। चलतु कंटिन्यू करवा आज ब्लॉग। आपने गाड़ीर भी मोर जो एक्सीडेंट होता देखी नथिबे देखु गाड़ीर किसी लुक्स एमतिया टायर पड़ला पछर भी नुआ आगे भी नुआ पड़ा टायर नुआ पड़ा ग्राफिक्स किसी एमती ग्राफिक्स रे जस्ट चेंज करी फ्रंट रे GSXR लिखाला सामने रे यूट्यूब मोर आईडी नाम आ बेसी किसी ना जहाँ जमी नॉर्मल अच्छे सेमती नॉर्मल बेसी किसी मु ग्राफिक्स करनी। यहाँ तो आम मोटोजीपी एडिशन ग्राफिक्सटा पड़ी गाड़ी। सो चलन समस्ते आसीगले आमर एठी आसीगले आमर पंचु भाई वी स्ट्रॉन्ग एठी तो मो बाइक एठी आमर श्रीतम भाई जे नुआ जॉइन करछंती एठी आमर अनुभव एठी आमर ओडिया नाना अमन एठी आमर आर्या एठी आमर आउ जने भाई आछंती बंटी। समस्ते आसीगले बर्तमान बाहरिबा आउ जे आसीना से पछरे देखा जदि आसी टाइमिंग अनुसार बाहर कहता कि टाइम न आस।
टिफिन टाइम टिफिन आम सब खाऊँ भाई आम पूरी पूरी सहित कौन खाली पूरी तो पूरी भाई उपमा भाई पूरी उपमा मोर पूरी उपमा भाई ये खाली फोटो फोटो होती कौड़ आई क्या आर वीडियो पठेबू तो ए मिले आर अगस्ट 25 भाई आम कौन मगेच खाए पूरी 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 सब पूरी खाए चला
सो आज ब्लॉग एंड करे टाइम आसला जमी ब्लॉग स्टार्टिंग रू मुझे कि बहुत किसी एरर आसाला जमी मेमोरी कार्ड करप्टेड देन मोबाइल माइक काम कलानी मोबाइल कैमेरा बर्तमान कम फग एस हो मैंने मॉइस्चर हो कैमेरा भितर सो बहुत किसी एरर ए ब्लॉग रे आसी तो टोटाल इरिटेड लगला जेहेतु माने एते किसी इनफॉरमेशन देथिला आज ब्लॉग रे किसी भी आपण मानू देखै पाइलेनी जाऊ अभिषेक भाई थिले तांको कैमेरा रेकॉर्ड हेतला आपण मानू देखैली सो नेक्स्ट टाइम ए सब किसी भूल हबनी आशा करछि आपण माने टिके एडजस्ट करनियंतु ए ब्लॉग रे आपण मानू नेक्स्ट टाइम बहुत बढ़िया बढ़िया ब्लॉग आसीबो बहुत किसी राइड करिया प्लान अछि बर्तमान तो रेनी सीजन चलछि राइड बर्तमान स्टार्ट हबो विंटर सीजन तो पूरा राइडिंग सीजन ही सेटा टोटल विंटर सीजन टा बहुत किसी ब्लॉग आसो आपण मैंने चाहूँ कि आपण मान एरिया किसी जदि प्लेस एमती अच्छी एक्सप्लोर करने चाहूँ मो ब्लॉग थ्रू रे तो प्लीज कमेंट बॉक्स रे निश्चय से प्लेस जनातु मुझे निजे से प्लेस को आपण सांगे से प्लेस एक्सप्लोर करी आपण देखिए सो आशा करछि आज ब्लॉगटा आपण को भल लगी था तो पुणी देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे स्टे सेफ स्टे हैप्पी बाय बाय।